जंगल में जोरदार धमाका, सब डर जाते हैं। फिर पता चलता है एक छोटा खरगोश छींक मार रहा है और उसकी छींक से रंग बिरंगे बबल निकल रहे हैं। स्टोरी। एक शरारती खरगोश गलती से जादुई गाजर खा लेता है। अब उसकी हर छींक से मैजिकल बबल्स निकलते हैं। जिसको भी बबल छूता है वो अजीब तरीके से डांस करने लगता है। बंदर पेड़ पर उल्टा लटक कर डांस करता है, कछुआ ब्रेक डांस करने लगता है और गुस्सैल बकरा मून वॉक करने लगता है। पूरा जंगल हंसी से भर जाता है। आखिर में खरगोश समझता है, अगर सब हंसेंगे तभी जादू खत्म होगा। सब जोर जोर से हंसते हैं, बबल्स फूट जाते हैं और जंगल फिर नॉर्मल हो जाता है। एंडिंग टेक्स्ट। लाफ मैजिक